أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما نسوا ما ذكر به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق ربي أعوذ بك من حمزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين حسبي الله ونعم الوكيل قدر الله وما شاء فعل فبأي آلاء ربكما تكذبان. جو آیات میں نے شروع میں پڑھی ہیں یہ سورہ الانعام چپٹر 6 verse 44-45. اللہ پاک فرماتے ہیں فلما نسوا ما ذکر به فتحنا عليهم ابواب كل شيء. جب انسان ہمارے احکامات بھلا دیتے ہیں تو ہم ان کے لیے تمام اشیاء کے دروازے کھول دیتے ہیں. حَتَّى اِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ. پھر ہم فوراً ان کی گردنیں پکڑتے ہیں, فوراً ان کو پکڑتے ہیں, اور پھر وہ سارے مایوس ہو جاتے ہیں کہ یا اللہ تو نے ہمارے ساتھ کیا کیا. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. پھر جو ان کے لاسٹ ریمننٹس ہوتے ہیں اس کو بھی اللہ پاک عذاب میں نہیں چھوڑتے. پھر جو نیک لوگ ہیں وہ کہتے ہیں یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے ان ایول بونگرز کو ختم کر دیا. آج کا ٹاپک ہے کہ جو گلوبل ان ایکویلٹی آف ویلتھ, اس کے نقصانات کیا ہے. یہ اتنا آسان, یہ جو ہے نا کہ کوئی اتنی آسان چیز نہیں ہے کہ ہم آرام سے اس کو ہضم کر لیتے ہیں. نہ ہم اس کے فنڈامنٹل کی ایلیمنٹ سمجھتے ہیں, نہ ہم اس کو کوئی انفر کرتے ہیں, نہ اس کی کوئی سمجھ مطلب کوئی ڈائسیکشن کرتے ہیں کہ یہ اکنامیکل ببل, یہ اکنامیکل جو ڈھانچہ ہے یہ کیا چیز ہے, یہ اصل میں مقصد کیا ہے, اس کا پوائنٹ کیا ہے. انشاءاللہ میں آج آپ لوگوں کو جو ہے کچھ باتیں بتاؤں گا. اور یہ اسلام کا جو ہے نا اکنامیکل سسٹم, جو فور گائیڈڈ کیلیفیٹس کے نظام سے آپ کہہ لیں کہ ایکسفولیٹ ہے یا ڈیڈیوس ہے, وہ سارا نظام انشاءاللہ میں آج بتاؤں گا کہ وہ کتنا عمدہ تھا اور اس نظام کو آج ہم نے بیک برنر میں ڈال کے کتنے نقصانات اٹھائے ہیں. اور وہ جو یہودیوں کا جو بینکنگ سسٹم ہے, ای بنوک ای فطرت چالاک یہود, وہ یہود کا جو فکر ہے وہ کیسے پھیلا اور اس کا مقصد اور کتنے لوگ اس کے بینیفیشری رہے, یہ وغیرہ وغیرہ انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. سب سے پہلے حدیث میں بتا دوں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو فقر ہے یہ کفر کی طرح لے جاتا ہے, انسان کافر ہو جاتا ہے. ایک فقیر, ایک غریب انسان ہر وقت ازمائش میں ہے تو وہ ایک دن کفر کر بیٹھے گا. وہ کہے گا چھوڑو یار یہ کیا دین ہے, یہ ساری باتیں ہیں, چوری کرو, ڈاکے ڈالو وغیرہ وغیرہ. تو یہ اتنی بڑی لعنت ہے, اتنی بڑی ایک کہہ لے کہ اتنی بڑی ازمائش بن جاتی ہے کہ انسان کی عبادات میں بھی خلل آ جاتا ہے. آپ عبادت کیسے کریں گے, مجھے بتائیں کہ گھر میں روٹی نہیں ہے, چولہا نہیں جل رہا, تو آپ کیا جا کے کسی عبادت میں کھڑے ہوں گے؟ اور چلے آپ کھڑے ہو بھی گئے تو آپ کون سی کوئی بڑی کہہ لیں کہ خلوص کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ظاہر آپ کوئی بھی عبادت کریں اس کے اندر ذہن میں آپ کے کیا چل رہا ہے, معاملات, ٹرانزیکشنز, ڈیٹس ایٹسیٹرا. وہ ایسنس عبادت کی جو ریئل ویلیو ہے, انٹیگرل ویلیو, وہ کبھی بھی آپ حاصل نہیں کر سکتے جب تک اس منحوس اکنامیکل ان ایکویلٹی ببل, یہ جسٹس یہ جو ہے انجسٹس ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ, انجسٹس, اس سے آپ باہر نہ نکلے کبھی نہیں حاصل کر سکتے. شاہ ولی اللہ رحیم اللہ فرماتے تھے اگر تمام دنیا کی ویلتھ ہے یہ انجسٹ ڈسٹریبیوٹ ہو جائے تو دو قسم کے لوگ جنم لیتے ہیں. ایک فقیر ہوگا, تب تک وہ بھی اللہ کو بھول جائے گا, ظاہر ہے وہ بیچارہ فقر کفر کو لے جائے گا, میں نے ابھی آپ کو حدیث سنائی ہے. اور دوسرے طبقے کے لوگ جو ہوں گے عیاشی اور یعنی فحاشی, یہ الیٹ کلاسز, سوشل کلاسز, یہ ساری جو ارسٹوکریسی, یہ سارے ایسے لوگ جو ہیں یہ اس میں ہو جائیں گے, یہ بھی اللہ سے دور ہو جائیں گے. تو گویا حاصل کیا ہوا,
कि दोनों जो है वो नुकसान आप में दोनों कुफर कर बैठेंगे। अब हम आपको, मैं आपको कुछ की पॉइंट्स बता दूं। दुनिया की जो ग्लोबल वेल्थ है, कुछ बड़ी कंपनीज है, अमेज़न ले ले, उसका जो एक अकेला पर्सन है उसकी वेल्थ 124 बिलियन US डॉलर्स है, नेट वर्थ। मतलब ये कि ये उसका पैसा है, और ये वो पैसा है जो उसने शो करवाया। वो पैसा किधर है जो वो शो नहीं करवा रहा? ये तो वो एसेट्स हैं जो उन्होंने डिक्लेयर किए हैं हर हाल में, दे हैड टू डू इट, दे हैव टू डू इट, अदरवाइज ये सारा बाकी जो माल है वो किधर छुपा हुआ है, अल्लाह आलम किस फॉर्म में है, गोल्ड की फॉर्म में है, बिटकॉइंस की फॉर्म में है, ये जो आज की एक नई मनहूस नहुसत आ गई है, क्रिप्टो करेंसी वगैरह, सब कुछ थिन एयर, पता ही कुछ नहीं है, फास्ट एंड लूज क्या हो रहा है, कुछ पता ही कुछ नहीं, जो दिल में करी जाओ, मैनिपुलेशन करी जाओ, पता ही कुछ नहीं। ये सारी अभी चंद लोग हैं, बिल गेट्स हो गया वगैरह वगैरह। आप नोट करें कि जो कैपिटलिज्म की मनहूस तरीका है, जो यहूदियों ने प्रोमिसरी नोट जो है पेपर करेंसी से आगाज किया, इसकी कोई समझ ही नहीं आएगी आपको। आपको कभी भी समझ नहीं आएगी कि ये असल में सारा मामला क्या है। ये जो मैंने एक बयान दिया था, प्रैक्सिस ऑफ हेजेमनी, ये जो पूरा ऊपर से पिरामिड चलता है, पहले टॉप कौन लोग हैं जो बैंकर्स हैं, फिर आगे रूलर्स आते हैं, फिर ब्यूरोक्रेसीज आती हैं, फिर वगैरह वगैरह मिलिशिया आती है, बहुत जाके एंड में जाके बेचारे ना 3 ना 13 में गरीब लोग आते हैं। ये प्रैक्सिस ऑफ हेजेमनी का जो पूरा ये जो पिरामिड है, इसको एक जो है ना, कहते हैं ना कि वो जो स्टिक थी उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु की स्टिक पड़े, ये सब खत्म हो जाएगा। और इस्लाम का वो जो पॉलिटिक सिस्टम है, इकोनॉमिकल सिस्टम है, सोशल लॉज हैं, उसको इंसान आज का जो है ना कैपिटलिस्ट जो समझ गया, वो नहीं चाहता कि ये दुनिया में कहीं भी किसी भी छोटे से खित्ते में भी ये अप्लाई हो जाए। लेंथ इन आर्म्स, फासले में रखो, ये सारा इस्लाम का सोशो पॉलिटिको इकोनॉमिक सिस्टम लगाए रखो, इनको हाल मस्त माल मस्त सूफी बना दो, इबादात में लगाए रखो, राइट्स एंड रिचुअल्स में लगाए रखो, ताकि इनको पता ना चले। जो थोड़ा अमीर है उसको को बैंक में पैसा रखे अपने सेविंग अकाउंट्स में, वो जो है वो डबल होता जाएगा, डबल होता जाएगा। मैसर मैसर वलंसाब वलजलाम रिजसुम मिनल अमल शैतान फजतनीबूहू, अल्लाह कहते खबरदार बाज आ जाओ, सूरत अल माईदा चैप्टर 5 वर्स 90 में, कि ये सारे रिजसुम मिनल अमल शैतान है, ये गैम्बलिंग, ये डिविनेशन बाय एरोज, ये मैसर स्पेक्युलेटिव मनी, ये सारा जो आप जो है तुक्केबाजी, गैम्बलिंग, स्पेकुलेशन, या मैसर का माना है कि बगैर कोई काम किए पैसा कमाते हैं, PRP जो नहीं है, जिसमें परफॉर्मेंस रिलेटेड पे, अगर परफॉर्मेंस रिलेटेड पे नहीं है और आप कमाई जा रहे हैं, ये सारा मैसर है, ये सारा हराम की कमाई है, इसकी अल्लाह के यहाँ कोई वैल्यू नहीं। देखें कितना मुसलमान हज पे जाता है, कितना मुसलमान उमरे पे जाता है। अभी मैं स्टेटिस्टिक्स पढ़ रहा था कि हर साल मुसलमान उम्रे पे जा रहा है और उसकी रेशो जो है वो बढ़ती जा रही है, लेकिन आप देखें हालात मुसलमानों के कहीं भी डिटेरिएट होते जा रहे हैं, कहीं भी आप देखें कहीं रेफॉर्मेशन नहीं है, कहीं भी आप देखें कोई प्रमोशन नहीं है, हर चीज़ डाउन डाउनफॉल डिक्लाइन पे होता जा रहा है, डेसोलेट। ये सारे मामले क्यों होते जा रहे हैं? क्योंकि नबी पाक सल्लम की हदीस है, नबी ने फरमाया जब तुम ये दो काम छोड़ दोगे तो अल्लाह पाक तुम लोग की दुआ सुनना छोड़ देगा। तअमरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, बुराई से रोको, अच्छाई की तलकीन करो। जब तुमने कहा नहीं जी अब हम इंट्रोवर्ट्स हो चुके हुए हैं, हमें कोई जरूरत नहीं है लोगों के मामलों में दखल देने की, हराम जो करता हराम करने, जो हलाल जो करता अल्लाह से जजा पाएगा, तो याद रखियो अल्लाह पाक ने नबी पाक सल्लम हदीस में फरमाते हैं कि वो शख्स की दुआ अल्लाह पाक नहीं सुनेंगे, इज्तमाई दुआ खत्म, वक्त जाया करी जाओ, ड्रोव्स आफ्टर ड्रोव माथे टेकी जाओ। जब तुम ये दो काम छोड़ दोगे, नबी ने फरमाया अल्लाह तुम्हें एक ऐसी सजा में डाल देगा तुम्हें पता नहीं चलेगा, और तुम्हारी इज्तमाई दुआएं कबूल और सुनना छोड़ देगा। ये इनफ प्रूफ है कि तुम्हारी दुआ कबूल नहीं है, तो फिर काय को जाते हो, वो काम क्यों नहीं करते जो रब और अल्लाह उसका रसूल मांग रहा है, वो काम क्यों करते हो जो तुम्हारा दिल कहता है, अपने राइट्स रिचुअल्स बनाए, क्योंकि उसमें आसानी है। आज तो इबादत भी पैसों से है, अस्तग़फ़िरुल्लाह, ये वो कैसा मनहूस दौर है।
आप अच्छे पैसे वाले हैं, आपका उमरा भी कितना अच्छा होगा, 5-star होटल में आप बैठेंगे फ्रंट पे, मदीना में जाए उबराए होटल में बैठेंगे फ्रंट में, लेकिन आपके पास पैसा नहीं है, वो धक्के खाएंगे पीछे जाके, धक्के खा खा के आप सबवे में टनल में जाके धक्के खा के आप उमरा करेंगे, ये क्या है? ये सारा मामला था जो मैंने अभी बताया, इनइक्वालिटी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, अनजस्ट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ। दुनिया की आप रेशियो और स्टैटिस्टिक्स निकाल लें, कितने परसेंटेज लोग आज $10 से कम है, 80% लोग आज $10 पर डे, लेस देन $10 पर डे पे जिंदा रह रहे हैं, और जो 20% है वो सारे दुनिया के अमीर तरीन लोग हैं। $1 million हर तकरीबन आपके लिए 46-45% लोग जो है उनके पास मौजूद है, और बाकी रेस्ट ऑफ द होल नेशन इज जो है वो पुअर पावर है। क्यों? ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ कहां को जा रही है? ये चंद सिलेक्टिव डिक्टेटरशिप ऑफ द कैपिटलिस्ट की जेबों में जा रही है। अमीर अमीर तर होता जा रहा है, अमीर अमीर तर क्यों? क्योंकि इसके अंदर प्रॉब्लम है कि कंट्रोल्ड इंटरनल कैपिटल मैनेजमेंट और कंट्रोल्ड एक्सटर्नल कैपिटल मैनेजमेंट इज लॉस्ट। इस्लाम जो है वो क्या करता है, कैपिटलिस्टिक सिस्टम चलता रहे लेकिन वो होगा कंट्रोल्ड, कंट्रोल्ड इंटरनल कैपिटल मैनेजमेंट टू एक्सटर्नल कैपिटल मैनेजमेंट। कोई कतन कोई जो है सुप्रीम पावर, कोई जो है एब्सोल्यूट पावर का कहते हैं ना क्लेमेंट नहीं होगा। कोई शख्स ये नहीं कहेगा कि आई हैव गॉट द एब्सोल्यूट पावर। एब्सोल्यूट पावर बिलोंग्स टू अल्लाह, सोवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह, व कब्बिरहु तकबीरा। यही तो वजह है कि इस्लाम की जो तकलीफ है वो सिर्फ ये नहीं है कि आप टोपी पहन लेते हैं या 5 नमाजें पढ़ाते मस्जिद में, भाई ये बाबा तकलीफ नहीं है, आप हमेशा हम जोली होंगे, दोस्त ही रहेंगे सारी उम्र। जब आप बात करेंगे, देखो इस्लाम का एक पॉलिटिकल निज़ाम है, इस्लाम का एक सोशल निज़ाम है, एक इकोनॉमिकल निज़ाम है, हम उसकी अब बात करने लगे हैं, देखना ख़त्म, सारा कुछ डेसीमेट कर देंगे, आपका सारा निज़ाम डेसीमेट कर देंगे। क्योंकि ये प्रोमिसरी नोट, ये डिवेल्युएशन एंड वैल्युएशन ऑफ द करेंसीज, ये इन्फ्लेशन एंड डिफ्लेशन, ये सारी चाबी जो है ये यहूदियों के हाथ में है। गोल्ड की इंट्रिंसिक वैल्यू की प्राइस कौन तय कर रहा है? एक कारखाना है, उसमें काम हो रहा है, उसकी परफॉर्मेंस रिलेटेड पे के इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ टाइम मैनेजमेंट की जो प्राइस है, उसकी मेहनत, उसके पसीने की जो वैल्यू है, उसकी वैल्यू का रेशियो प्रोपोर्शन कौन तय करता है? एम्प्लॉयर। एम्प्लॉयर किस जो है हैसियत से या किस कसौटी और पैमाने से अपनी एम्प्लॉयी की सैलरी उसको वो करता है एडजस्टमेंट या एडजस्ट करता है, किस लिहाज से? ये पार्शियलिटी, क्रोनिज्म, नेपोटिज्म, ये सारी चीजें इसकी लानत है, आज के दौर की कैपिटलिस्टिक डिक्टेटर्स की लानत है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, माइट इज राइट। ये जो है जो कि एग्जाम्पल है कि ट्वाइस आर्म्ड इज ही हुज कॉज इज जस्ट एंड थ्राइस आर्म्ड इज ही हु गेट्स इन फर्स्ट। जो पहले आ गया वो जीत गया, बेशक उसकी कितने भी आर्म्स हो, कितना भी वो जस्ट हो, अगर वो आ गया पहले तो बस वो ले गया। तो ये बात आ गई ना कि माइट इज राइट, फिर क्या होगा कि गरीब गरीब ही रह जाएगा, गरीब ही रह जाएगा, और अमीर जो है वो अमीर होता जाएगा। ये सारे मामलात को अब चेंज करें, सबसे पहले तौबा करें उस सूद से जिसका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि उसके कितने शाखें हैं, 70, और उसमें से जो लीस्ट जो है गुनाह है वो यह कि अपनी माँ के साथ पब्लिक में कोई जिना करे। अस्तग़फिरुल्लाह, कुरान क्या कहता है सूरत अल बकरा में कि अगर तुम बाज ना आए मैं सारी उम्र तुम्हें जहन्नम में डालूंगा, खालिदीन फीहा। ये सारी उम्र, खालिदीन का मतलब है फॉरएवर नार के अंदर जहन्नम में डालोगे अगर तुम बाज ना आए। और ये सूद और तजारत को मिक्स मत करियो, अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते दाढ़ियों से, अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते ताजिर जितने बैठे हैं। ये सूद खाते हो, सूद को बदलो करते हो, बदला करते हो। हजरत उमर फारूक ने कहा जिसमें शक भी हो जाए तो उसको छोड़ दो, अगर वो सूद है शक भी हो जाए, रिबा और रीबा दोनों, ये नहीं कि एक पार्ट को देखा और दूसरे पार्ट को आपने इग्नोर कर दिया। तो ये सारे मामला समझें, इसकी सारी वैल्यू को समझें। ये जो आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, ये दौर एक फितनों का दौर है, इसके इकोनॉमिकल बबल को समझें। आप कम से कम ये समझें कि ये जो प्रॉमिसरी नोट, ये कैश है, ये कहाँ से चल रहा है, ये सारा पेपर करेंसी, ये सारी इकोनॉमिकल इंफ्रास्ट्रक्चर डायनेमिक्स क्या है, इसको तो पढ़ें कम से कम।
दुनिया में आ गए, पता ही कुछ नहीं है, पैसा आया पैसा गया पैसा आया। ये कभी आपने सोचा ये पैसा आता कहाँ से और ये जाता कहाँ है? ये सारा सर्कल और डायनेमिक्स क्या है, इसकी स्टडी करो, इसका होमवर्क करो। मैं आप लोगों को एक क्लिप दिखाऊंगा आज अफ्रीका के अंदर या सूडान के कुछ इलाकों में कैसे जो है वो बच्चे जो है माल न्यूट्रिशन माल नरिशमेंट उसकी वजह से वो बेचारे बेकार हो चुके हैं। उनकी बॉडी जो है वो अब वो जो है वो एक्सेप्ट ही नहीं करती। नबी पाक सल्लम की हदीस सुने, इसका जायजा लें। ये बड़े बड़े जो ब्रेक इवन एनालिस्ट, ये जो ब्रेक इवन पॉइंट ढूंढते हैं और मिलियन मिलियन डॉलर्स लेते हैं, बड़ी जो कंपनी है ये अगर जी इसका दवालिया निकलने वाला तो वो कहते हैं जी ब्रेक इवन पॉइंट ढूंढ लो कि बराबरी हो जाए, कहीं से हमारा जो लॉस हो और जो प्रॉफिट है ये कहीं बीच में रह जाए, हमें लॉस ना हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 14 सदियां पहले फरमा दिया कि अगर ये हरकत करोगे तो ये है तुम्हारे रिपरकशंस। मा मिन कौमिन यज़हरु फीहिम अर-रिबा, जिस कौम ने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर रिबा की बुनियाद पर खड़ा कर दिया, सूद की बुनियाद पर खड़ा कर दिया, इल्ला उखिज़ु बिस्सरती, वो भूखी नंगी हो जाएगी। आज पाकिस्तान अनफॉर्चुनेटली ये IMF के जो जंगलों में फंस रहा है और ये जो उनसे ड्रोव्स आफ्टर ड्रोव्स लोन्स ले जा रहा है, ये पता नहीं कि ये फकर है। ये हमारे हुक्मरानों की अल्लाह आंखें खोल दे, इनको अंदाजा नहीं है। ये रसूलुल्लाह की इस हदीस को लिख लो, ये तुम फकर की तरफ जाओगे, तुम पूरा मुल्क डबो दोगे। आने वाला वक्त तुम और भी क्रूशल क्रिएट कर रहे हो लोगों के लिए, और भी जो है ना लोगों के लिए जो है ना तकलीफ दे जो है ना आगे से वक्त जो अब आने वाला है। अब नबी पाक फरमाते हैं अगर तुम पूरा निज़ाम जो है सूद की बुनियाद पे खड़ा करते हो, सुन लो ये जो वेस्टर्न लोग हैं, व्हाट आवर प्रॉफिट मोहम्मद पीस अपॉन हिम सेड, लिसन दीज वेस्टर्नर्स दीज बिग ब्रेक इवन एनालिस्ट व्हाट प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड अबाउट ऑल दिस यू नो डीवैल्यूएशन अबाउट दिस जो द इकॉनमी फॉर दिस इकॉनमी गोइंग डाउन दिस रिसेशन। All these things Prophet ﷺ foretold us. The reason and the cause, the essence, was that Prophet says that ma min qawmin yazharu fihim ar-riba, any nation which runs on the grounds of riba, interest, either it's a capital interest or a usury, Prophet says illa ukhizu bis-sanati, that whole nation will fall into hunger, famine, starvation. وَمَا مِنْ قَوْمٍ يَزْهَرُ فِيهِمْ أَرْرُشَاءَ, and if any nation which runs on the grounds of this rishwa, bribery, cronyism, partiality, nepotism, despotism, Prophet ﷺ said that that nation will be fearful, scared, timid, إِلَّا أُخِذُ بِالرُّعْبَ. इसके बारे में मैं जरूर उर्दू में कर दूं यही बात कि नबी पाक से फरमाया कि जो कौम अपना इंफ्रास्ट्रक्चर वमा मिन, ये वाव लगा हुआ है बीच में, मतन चल रहा है वही कंजंक्शन है वा, वमा मिन कौमिन यज़हरु फीहिम अर रुशा, और जो कौम अपना इंफ्रास्ट्रक्चर रिश्वत की बुनियाद पे खड़ी कर दे वो डरपोक कौम बन जाती है। इल्ला उखिज़ु बिर्रुअब, रिश्वत खाओगे तो फकर और हंगर है, और अगर रिश्वत सॉरी रिबा खाओगे तो फकर और हंगर, रिश्वत खाओगे तो डरपोक, तो भूखी नंगी और डरपोक ये कौम बन जाओगे, ये कौम बन के रह जाओगे अगर तुम ये काम छोड़ दो। आज भी हमारे यहाँ कितने बड़े बड़े जहीन लोग बैठे हैं, क्यों नहीं बाहर आते, क्यों नहीं अल्टरनेटिव निकालते, ये बदतरीन निज़ाम सूदी निज़ाम से हट के कोई निज़ाम क्यों नहीं निकालते, बताएं हमें। मैं आपको एक वीडियो शेयर करूंगा आज, इसी वीडियो क्लिप के साथ मैं अटैच करूंगा, सूडान अफ्रीका के अंदर जो बेचारे बच्चे हैं माल न्यूट्रिशन माल नरिशमेंट उनकी वजह से जो बेचारे जान की बाजी हार, आप कभी देखे आपके आपका दिल फट जाएगा। ये पूरी दुनिया की इकोनॉमी किधर को जा रही है, ये जो स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक दुनिया के अंदर जो लोग हैं तकरीबन 80% लोग जो है वो $10 से पर डे से लेस कमा रहे हैं, रह रहे हैं दुनिया में, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, झोंपड़ियों में घेटोज में सारा वक्त जो एक ही टेंशन है, मॉर्गेजेस लोन्स डेट्स, ये मसला वो मसला, ना इबादत अच्छी, कोई शह अच्छी नहीं दुनिया में, हर वक्त आप एक ही चीजें रोते रहोगे। और ये पांच चीजों पर मैं आपको एंड में आके इस पर डिस्कस करूंगा, ये पांच जो चीजें हैं
इस पांच इज द फंडामेंटल नीड्स ऑफ अ ह्यूमन बीइंग्स, इसको नीड्स से विशेस पे कैसे कन्वर्ट किया, मतलब दुनिया को ऐसा मादकप्रस्त बना दो। ये मैं एंड पे आऊंगा, पहले मैं डिस्कस कर दूं ये जो अफ्रीका के है। आप वो बच्चे देखें, आपका दिल फट जाएगा, बहुत तकलीफ, वो दर्द, माल न्यूशे चल नहीं सकते, बॉडी के अंदर फैट्स ही कोई नहीं है, मसल्स ही कोई नहीं है, प्रोटीन कोई नहीं जाती, फैट्स कोई नहीं है, बॉडी जो है खुद ही फाइट कर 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 करके चूस चूस के जो है ना वो स्केलेटन बन गया उसका, और वो चल नहीं सकते, बस वो एक जगह पड़े रहते हैं और मरने की तैयारी करते हैं वो बच्चे। कहाँ है सारी दुनिया की वेल्थ, किधर है ये सारे जेफ बेजोस, किधर है ये सारे अमेज़न के जो है, ये माइक्रोसॉफ्ट के, किधर है? दुनिया में तो आके दिखाते हैं जी हम चैरिटी कर रहे हैं। ये डिस्ट्रीब्यूशन की वेल्थ की जो सारी बात है ना, इनइक्वालिटी, ये कौन है, ये कौन चल रहा है, कहाँ चल रहा है, यही तो डर है। इस्लाम आ गया ना अगर, तो 2.5 रेशो के ऊपर ज़कात जाएगी, और ये च्वाइस नहीं है, ये वॉलंटियर नहीं है कि वॉलंटरली आप नहीं देंगे, ये आपसे ली जाएगी बाय फोर्स, बाय हुक एंड क्रुक। चलो निकालो ज़कात, छुपाए रखी है वो तो एक अलग बात है, जो बिजाहरी है, जो तुम्हारी मल्टी नेशनल कंपनियां रजिस्टर्ड है, आओ निकालो उनको सारा खजाना बाहर निकालो, 2.5 रेशो पे ज़कात दो, बैतुल माल का निज़ाम बनेगा, सूद नहीं होगा, वजीफा लगेगा। उमर इब्न अल खत्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु वजीफा लगाते थे कि जब तक ये बंदा बच्चा मुसलमान बड़ा होगा, फिर ये जब बड़ा होगा तो फिर ये अपने काम काज पर लगेगा, फिर इसका वजीफा हटेगा, ताकि वो कम अज कम सोचे तो सही। सिर्फ पांच चीजों को वो रोता रहेगा सारी उम्र, रोटी, कपड़ा, मकान, छत, बस ये चीजों को आप रोते रहो, चार चीजों को, सेक्स द फिफ्थ थिंग, द ह्यूमन नीड्स, द मोटिव लिबिडो, पैसिव हेडोनिज्म, ये सारी चीजों को इंसान हासिल कर करके कर करके कर करके ही मर जाता है। ये पांच चीजें हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु तड़पने नहीं देते थे, शादी फौरन होगी, पैसे की कोई कमी नहीं होगी, शेल्टर होगा, फूड होगा, क्लोथिंग होगा, इसके बाद अगर कोई जुर्म किया तो फिर चोर के हाथ कटेंगे, इसके बाद जिना किया तो फिर कोड़े पड़ेंगे। ये सारे मामला तब अप्लाई होते हैं जब कोई निजाम हो। यहां पे कहते हैं जी फलाने को, फलाने ने चोरी की, उसको पकड़ो। चोरी क्यों की? जिसकी वजह से की उसको पकड़ो, जिसके कॉज बने, जिसके असबाब बने, जिसकी रीजन की वजह से वो बंदा परसुएड हुआ चोरी करने पे, उसको भी तो पकड़ो। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु तो पहले उसको पकड़ते थे, तो तभी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ अपने खुतबे में फरमाया था जब खलीफा बनेंगे, तुम लोगों ने मुझे अपना खलीफा चुन लिया, अब याद रखो अगर अबू बकर कहीं से भी गलत टेढ़ा गया तो उसको पकड़ के सीधा कर देना, और अबू बकर अगर सीधा गया तो उसकी मदद करना, और हाँ ये सारे सबको बता दो, ये सारे जो बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स बैठे हुए हैं, ये बड़े बड़े बदमाश जागीरदार बैठे फ्यूडल्स, अगर वो समझते हैं कि अबू बकर सिद्दीक जो है वो कमजोर है, तो अपने दिमाग को बदल दो आज रात। और हाँ ये जितने भी मस्कीन हैं बेचारे, खालिस लोग, बद्दू लोग, या फिर उस दौर के जो देहाती थे, या फिर कमजोर दिल के लोग, अगर वो ये समझते हैं कि अबू बकर उन पे जो है ना जालिम बन जाएगा, जाबर हो जाएगा, तो वो अपनी इस गलतफहमी को दूर कर दें। ये होता है खुतबा एक हाकिम का। जब उमर रज़ी अल्लाह अन्हु आए, उन्होंने कहा और लोगों आओ इधर मेरी तरफ, उन्होंने कहा अगर उमर अपने जगह से हिल जाए या एब्सोल्यूट पावर को जो है उसको मिसयूज करे तो फिर तुम क्या करोगे? तो एक देहाती उठ के कहता है तलवार निकाल के, हम इससे सीधा कर देंगे तुम्हें। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने ये नहीं कहा जी पर्चा कटाओ इन्हें अंदर करो, उन्होंने हाथ ऊपर उठाए, उन्होंने कहा या अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे जाहिल कौम का लीडर नहीं बनाया। ये होता है एटीट्यूड, ये है मुस्लिम एम्पायरर्स, जिसकी वजह से आज इस्लाम, ये जो कुफार है ये डरता है। अगर इस तरह के लोग पैदा हो जाए ना दुनिया में, आपको बता रहा हूँ, ऑन द स्पॉट, नो ज्यूरी, नो ट्रायल, जैसा ईसा ने कहा था ना, नो टाइम फॉर टेकिंग टू द ट्रायल एंड द ज्यूरी, उसी वक्त जो है, उसी वक्त आप जो है डिसीजन करो। तो ये सारे मामला अगर ऐसे हो जाए ना, सुभान अल्लाह, तो मैं आपको बता रहा हूं, तो इंसान जो है ना, ये सारा कुफार का जो निजाम है ये सारा खत्म हो जाए, और ये होगा, ये तो वादा है। बेशक काफिरों को मुश्रिकों कितना ही बुरा लगे, इस्लाम की सुप्रीमेसी पूरी दुनिया में होके रहेगी। तो ये बात अब आप समझ लें कि ये जो वीडियो है ना, इसको गौर से देखिएगा, इस पर तकलीफ और तड़प देखें, उस बच्चे को, दो बच्चों ने, इससे पहले एक जो शख्स है जिसने सुसाइड कर लिया था, मुझे उसका नाम से जिक्र किया, उसको प्राइज दिया था उन्होंने, जो इनका प्राइज होता है फोटोग्राफी और ये जर्नलिज्म का, प्लिट्जर करके नाम होता है, पता नहीं क्या है वो, फजूल सी चीज़ बनाई हुई है, खुद बनाते हैं प्राइज, खुद ही दे देते हैं, खुद ही उसको ऊपर उछाल देते हैं।
जो मलालाएं बड़ी नजर आती है ना आज वेस्ट को, मैं तो आप लोगों को असल मलाला दिखाऊंगा इस वीडियो के अंदर, वो भी एक मलाला है। और वो मलाला जो है अपने दो भाई और एक बहन है, माल न्यूट्रिशन के बेचारे विक्टम्स हैं, उनकी पसली हिलती नहीं है, वो उनको नहला रही है। इसको बनाओ, इसकी लाओ न्यूज दुनिया में। और याद रखो कि ये सारी जो बच्चे हैं ना, ये मुसलमान है, रसूलुल्लाह की उम्मत है, मोहम्मद अरबी सल्लम पूरी दुनिया के लिए आए, वमार सलनाक इल्ला काफतन लिन्नासी बशीरन व नज़ीरन। ये तो पूरी दुनिया के लिए रसूलुल्लाह है, पूरी नास के लिए आए, नज़ीर और बशीर लाके। लेकिन अक्सर रजाल आपको जानते नहीं, सूरत अंबिया चैप्टर 21:107 में वमा अरसलनाक इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ओ मोहम्मद प्लीज वी हैव नॉट सेंट यू टू द पर्टिकुलर पीपल ऑफ द अरब्स, बट वी हैव सेंट यू फॉर द होल मैनकाइंड एज द वार्नर। बट पिछली वर्ष सूरत सबा में चैप्टर 34:20 अल्लाह पाक फरमाते हैं, बट मोस्ट ऑफ द मेन नो यू नॉट, आपको जानते नहीं है बेचारे अरब, ये जो सारे सूडान के जो अफ्रीकन पार्ट ऑफ लोग हैं, जो ट्राइब्स हैं उनकी बात कर रहा हूँ। सूडान तो अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम कंट्री है, जो मैं कह रहा हूँ जो रिमोट प्लेसेस हैं, जो अफ्रीका में आप जाते कह लेंगे अफ्रीकन पार्ट के जो एरियाज हैं, बाकी उनके अंदर आप देखें वो मुसलमान बच्चे हैं। हर शख्स छोटा है बिफोर द एज ऑफ डिस्क्रेशन ही इज मुस्लिम। रसूलुल्लाह सल्लम कौन है? रसूलुल्लाह क्या, मैं पूरी उम्मत पूरी रेस के लिए रसूलुल्लाह नबी है। आपकी उम्मत ही नहीं है सिर्फ, वो सबकी उम्मत ही है, कॉकेशियन हो, बेशक हो, चाइनीज हो, जापानीज हो, अफ्रीकन हो, वो किसी मुल्क का रहने वाला हो, रसूलुल्लाह सल्लम उसके वो उसकी उम्मत से है, रसूलुल्लाह की उम्मत है वो सारी। ये बच्चे जो मर रहे हैं, इसकी क्या पूछनी होगी क्यामत के दिन? देखें वीडियो में कैसे तड़प तड़प के अपना वक्त। तो वो जो था जर्नलिस्ट फोटोग्राफर, उसने अपने सुसाइड कर ली थी 4 मंथ्स के बाद प्राइज लेने के बाद। वो कहता मैं तो ये बर्दाश्त ही नहीं कर सकता इस दौर में, ये बड़े बड़े जो है कैपिटलिस्ट भू आज $124 बिलियन के हाकिम, और ये अफ्रीका मर रहा है, बच्चे मर रहे हैं इनके पास। और फिर अफसोस की बात है कि उनको आप दोबारा रिससिटेट भी नहीं कर सकते, उनकी बॉडीज को, उनकी बॉडी जो है वो रिजेक्ट करती है, जब वो न्यूट्रिशन जाता है वो बेचारे सर्वाइव ही नहीं कर सकते, वो एक बिस्किट मुश्किल से खाते हैं क्योंकि उनकी बॉडी है ही नहीं, वो डेवलपमेंट ही नहीं उनकी बॉडी के अंदर, वो एंड्योरेंस ही नहीं रही हुई, वो इम्यूनिटी नहीं रही कि वो अपने आप को जो है ना दोबारा जो है ना रिससिटेट करें, इन अ सेंस ऑफ देयर हेल्थ, वो नरिश ही नहीं कर सकते, वो अपनी न्यूट्रिशन को बैलेंस नहीं कर सकते, वो बेचारे खत्म हो गए हुए हैं, उनकी बॉडी स्ट्रक्चर अंदर से फिनिश हो गए, उनके सेल्स वीक हो चुके हुए हैं, ये हाल है। और लोग जो है वो खाते मैकडोनल्ड्स के बर्गर्स, वो जाते कि इधर बात करो, वो मलाला जो मैं दिखा रहा हूँ आपको वीडियो में, उस मलाला की बात करो, वो नजर नहीं किसी को आई आज तक। तो ये आप अंदाजा करें कि ये आज इंसान हैवान, तो उस शख्स ने सुसाइड कर ली। उसने एक वीडियो ली थी 1992 में जब सूडान के अंदर फेमिन आया था, तो उस फेमिन के अंदर उसने पिक्चर ली थी कि एक छोटा सा बच्चा है, लड़की है, पता नहीं लड़का है, लड़की थी मेरा ख्याल, वो झुकी हुई है, बच्ची है, और पीछे वल्चर है, वो जो बर्ड होती है जो मरा हुआ गोश्त खाती है, कैरियंस पीछे बैठी और वो वेट कर रही है कि वो जो बच्चा है वो उसके लिए जाहिर प्रे है, वो प्रेडिटर है, तो वो वेट करिए कि यार जब ये बच्चा मरेगा, जब ये बच्चा मरेगा, वो वेट करेगा जब ये बच्चा मरेगा तो वो उसको पकड़ के खा जाएगी। ये तस्वीर उसने लिखी है, दुनिया में फैली ये तस्वीर, और जब वो तस्वीर लोगों ने देखी तो लोगों का दिल फट गया, और उस शख्स ने खुद ही सुसाइड कर लिया। वो कहता मैं रह ही नहीं सकता, जिंदा ही नहीं रह सकता, ये जुल्म देख के, इन इक्वालिटी जस्टिस ऑफ वेल्थ, ये अगर उमर रज़ी अल्लाह का निज़ाम हो तो ये सीन क्या है, सीन तसव्वुर में भी लोगों के ना आए। उन्होंने कहा था फराक के नील, के नील फराक के अंदर कोई प्यासा कुत्ता जो है ना वो मर गया तो उमर जिम्मेदार होगा, दाढ़ियां भीग जाती थी उनकी, क्या बात करता है ये कुफार आज इस्लाम पे बकबक करता है, उन लोगों की दाढ़ियां भीग जाती थी कि इंसाफ हो जाए। और ये जो बड़े बड़े बकवास करते हैं लोग, जी मुसलमान आके अटैक करता था हमारे मुल्कों में, तुम लोगों की करतूतों की वजह से करता था, आज हिंदुस्तान में देखो ना क्या हो रहा है, देख रहे हो ना क्या हो रहा है, गली गली लोगों को मारते, कहते हमारे बुतों की पूजा करो, हमारे करो, इस वजह से महमूद गजनवी आया था रहमतुल्लाह अलैह, इस वजह से आए थे वो, ये करतूतें तुम लोग करते थे हिंदुस्तान के अंदर, बातें करते हो महमूद गजनवी ने हमारे साथ जुल्म किया था आके, तारीख पढ़ो अपनी जाके हिंदुओं की। तो ये रीजन है, ये कॉजेज है सारी। लास्ट पॉइंट पर आता हूं, 5 चीजें हैं जो नीड्स है, हर इंसान की फर्ज है, उसका हक है कि वो हासिल करे, फूड, क्लोदिंग, रेस्ट, सेक्स, शेल्टर। ये 5 चीजों के कोई इंसान नहीं रह सकता, ये है नीड्स।
अफसोस की बात है कि आज ये फूड, क्लोथिंग, वेस्ट, सेक्स एंड शेल्टर को विशेज में कन्वर्ट कर दिया। मसलन मिसाल के तौर पर क्या कहना चाह रहा हूं, सुने गौर से। गरीब को ये पांच चीजों पर लटकाए रखा है, बस वो बेचारा सुबह शाम ये पांच चीजें हासिल, या वो पैसे से कमजोर होगा, या वो शादी नहीं कर सकेगा, सेक्स अपना पूरा नहीं कर सकता, उसको हराम काम करना पड़ेगा। ये मुसलमान की बात करो, ये काफिर और ये एथियस्टिक थॉट्स की बात नहीं कर रहा, उनका उसका जो है जो स्कूल ऑफ थॉट्स है वो तो हैवान है, वो जो मर्जी करते फिर उनके लिए कोई कानून नहीं। ये बात करो एक इंसानी कानून की, मुसलमान जो इस्लाम का है, ये पांच चीजें हर एक का हक का हासिल करना, ये अल्लाह ने दिया है, हक दिया हर इंसान को हासिल करना है, उसकी जिम्मेदारी है, यह हक में वक्त की जिम्मेदारी है, उसके बचेगा नहीं क्यामत के दिन वो शख्स, या वो फूड को रोएगा बेचारा, या वो शेल्टर नहीं होगा उसके पास, या वो कपड़े नहीं होंगे, या उसके पास आराम करने की जगह नहीं होगी, रेस्ट नहीं कर सकता, तड़पता रहेगा, बीमार है, या वो जो क्लोथ जो है ना सेक्स नहीं कर सकता। ये पांच चीजें नीड्स थी। अब क्या हो गया, जब कोई कैपिटलिस्ट अमीर शख्स ने ये पांच चीजें हासिल कर ली, अब वो इसके पास खुश नहीं हो रहा कि वो किसी गरीब की हेल्प करे, या वो अब ज़कात दे, या लिल्ला दे, खैरात दे, आम्स दे, आम फीस दे, नहीं, अब वो इनको विशेज में कन्वर्ट कर गया। फूड हो तो मेरा अच्छा फूड हो खाने का, क्लोथ हो तो मेरे क्लोथ करोड़ों लाखों के हो, मेरे पास शेल्टर हो तो मेरे बड़े बड़े जो है ना कनाल के घर हो, मेरे पास क्लोथिंग हो तो मेरी क्लोथिंग सॉरी रेस्ट हो तो मेरा रेस्ट बड़ा आराम से हो, रिजॉर्ट में हो, या कि मैं कोई जी जकूजी बना के बैठा रहो, या मैं ये करूं, मेरी रेस्टिंग बहुत अच्छी है, मसाज होना चाहिए, मगरबी मसाज। और जब सेक्स की बारी आएगी तो वो प्रोस्टिट्यूशन करेगा। ये है आज का दौर। इस दौर क्यों ये दौर बना, मैंने जिससे बताया, एक इस्लामिक सिस्टम कोई नहीं, दूसरा अनकंट्रोल्ड इंटरनल कैपिटल मैनेजमेंट, अंदर उन्हें क्या हो रहा है कोई कंट्रोल ही नहीं है, हिसाब किताब ऑडिटिंग ही कुछ नहीं है, एक्सटर्नली क्या हो रहा है उसकी भी ऑडिटिंग कुछ नहीं है, हर बंदा करप्ट, डेस्पोटिज्म, क्रोनिज्म, नेपोटिज्म। ये जब तक, असल में पूरा एसेंस क्या बयान का कि मुसलमानों जागो, इस्लाम को दीन समझ लो, बस अब दीन की तरह इस्लाम को नाफिज करो, हाथ से कुछ नहीं कर सकते, जबान से एजुकेट करो, लोगों को एजुकेट करो, देखो भाई देखो पुरानी बातें थी ये कि इस्लाम राइट्स और रिचुअल्स है, इस्लाम बियॉन्ड है उसके, इस्लाम इज नॉट अ रिलीजन, इस्लाम इज अ वे ऑफ लाइफ, देयर इज नो वर्ड इन द डिक्शनरी, डिक्शनरी रिलीजन तो लिमिटेड वर्ड है, रिलीजन का मतलब है फिलोसॉफिकल कॉन्सेप्ट ऑफ राइट्स एंड रिचुअल्स, बस। इस्लाम है टोटल सोशियो पॉलिटिकल इकोनॉमिक सिस्टम लंप्ड अप विद राइट्स एंड रिचुअल्स, द वे ऑफ लाइफ, इन दीन अल्लाह इस्लाम। ये है असल में एसेंस, कि इस्लाम सिर्फ जो है वो अल्लाह की नजर में वो मजहब नहीं है, मसलक नहीं है, वो दीन है। तो दीन कैसे आएगा जब हमारा अपना बिहेवियर ही ठीक नहीं है, हमें एजुकेशन की जरूरत है। आज की वीडियो सिर्फ एन आई ओपनर थी कि आप सोचें, मुसलमानों सोचो, ये बच्चे जो मरे हैं अफ्रीका में ये हमारे ही हैं, ये मुसलमान उम्मत है रसूलुल्लाह की, उधर जाके तबलीग करके उनको सही करो जिसके पास कोई ताकत है, और लोगों को बताओ कि ये उस मनहूस पैसे की जो यहूदियों की सूदी निज़ाम की वजह से आज वो फ़कर और कहर में बैठे हुए हैं। और आपका सबका भी अपना अपना नंबर लगा हुआ है, हम अपना मुल्क देख ले कितने सालों से सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट में चल रहा है, रो रहा है, मेरा ये हाल बूट की टो चाट रहा हूं मैं, और इनका ये कहना आईएमएफ का कि देख मेरे सड़क पे भी आके ना रिंग, वो आपको ऐसे ट्रीट करते हो, अगर आप उनके जंगे पंजे में ना आए, आप पे इतना टैरिफ, इतना कोटा, इतना कुछ आपके ऊपर लगा देंगे कि आप वैसे ही खत्म हो जाएंगे, क्योंकि वो जो दायरे में आप फंसे हैं ना, और डोमिनेंस भी उनके हाथ में है, सब कुछ उनके हाथ में है। तो आज आपके पास अनकंट्रोल्ड इंटरनल और एक्सटर्नल कैपिटल मैनेजमेंट, जिस दिन आपके पास कंट्रोल्ड आ गया, गोल्ड की कंट्रोल आपके पास, इकोनॉमिक निज़ाम आपके पास, उस दिन दुनिया का रुख बदल जाएगा। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।